गए हैं शीतलामाता वाटरफॉल, जो कि आप देख पा रहे हैं। ये फ्लो जो चल रहा है ये वाटरफॉल का ही फ्लो है। तो अभी उधर से जो अभी हम लोग को उधर जाना पड़ेगा स्ट्रेट, जो कि यहाँ से 100 मीटर्स या 150 मीटर्स होगा। एंड वाटरफॉल जो है बहुत बड़ा वाटरफॉल है। तो अभी फ़िलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अभी जाऊँगा वाटरफॉल। उधर भाई लोग आएंगे, भाई लोग थोड़ा सा एंजॉय कर रहे हैं। सुभाष भी अपना फ़ोटोज़ ले रहा है वहाँ पे बैठ के। एंड भाई लोग पीछे से थोड़ा सा पीछे रह गए हैं। तो वो और अमित भी जब भी आ जाती है तो हम लोग यहाँ से कंटिन्यू करेंगे टूवर्ड्स फ्रंट साइड, या बैक साइड नहीं बोला जाएगा, बैक साइड उस साइड हो जाएगा, टूवर्ड्स फ्रंट साइड। एंड काफ़ी ज़्यादा हम लोग थक गए हैं। जो शीतलामाता वाटरफॉल है ये जो है नेक्स्ट ब्लॉग में कंटिन्यू होगा। आज का जो भी राइड था मॉर्निंग से इवनिंग तक ब्लॉग में इसको कंटिन्यू कर दूंगा मैं। सारे लोग होते हैं जो कि 20-25 मिनट के ब्लॉग नहीं देखते हैं, तो उनके लिए थोड़ा सा मैं स्पेशली ये जो शीतलामाता वाटरफॉल है इसका मैं स्पेशली और एक ब्लॉग में डालने की कोशिश करूंगा, जो कि कल का ब्लॉग रहेगा। तो अभी हम लोग जाएंगे यहाँ से स्ट्रेट टूवर्ड्स जो कि वाटरफॉल। एंड आपको अगर दिख रहा होगा तो जो है वाटर फ्लो बहुत कम है एंड बहुत मज़ा आ रहा है। जो कि अभी यहाँ से मैं बताना चाहता हूँ, इंदौर से आप जब भी आओगे तो इन वाटरफॉल और ये जो शीतलामाता वाटरफॉल और इंदौर के सिटी के हिसाब से बताना चाहता हूँ, इन बिटवीन जो डेस्टिनेशन है वो है 52 किलोमीटर्स का। एंड बताना चाहता हूँ कि आप जब भी आते हो तो पर्सनल व्हीकल लेके ही आना। एंड आप मतलब कोई भी प्राइवेट व्हीकल या कुछ भी मतलब जैसा कि मान लीजिए कमर्शियल व्हीकल या वैसे भी बुक करके रिजर्वेशन करके भी आ सकते हो ये लोकेशन में। एंड जेन्युइन सी लोकेशन, रोड्स भी इतना खास नहीं है पर उतना भी बुरा नहीं है एंड उतना भी अच्छा नहीं है। तो जब भी आप शीतलामाता वाटरफॉल की तरफ आप जब भी आ जाओगे तो उस 4-5 किलोमीटर में थोड़ा सा रास्ता ख़राब मिलेगा, लेकिन उससे पहले जो है NH वो अच्छा रहेगा। तो चलते हैं अभी पीछे तरफ। जब भी भाई लोग आ जाते हैं तो हम लोग जाएंगे पीछे यानी कि आगे। तो हम लोग के लिए वो आगे हो गया, मेरे लिए आपके लिए वो पीछे हो गया, मेरे लिए भी पीछे हो गया। तो डोंट गेट कंफ्यूज्ड, हम लोग जाएंगे आगे एंड हम लोग देखेंगे वाटरफॉल कैसा है एंड कि भारी मात्रा पे वाटर गिर रहा है या नहीं गिर रहा है। फाइनली दोस्तों बहुत मशक्क़त के बाद आ गए हैं वाटरफॉल के पास। एंड वाटरफॉल ऐसा है कि पानी बहुत कम हो गया है, फ्लो बहुत कम है, आप देख सकते हो, जो कि बहुत ज़्यादा कम है। तो आगे जाके दिखाता हूँ आपको कि कितना मतलब और थोड़ा पहुँचने के लिए अभी बाकी है। तो ऑलमोस्ट भाई लोग सब पहुँच गए हैं एंड लोग भी बहुत कम है, यहाँ पे 10-15 लोग दिख रहे हैं। तो चलिए देखते हैं आगे जाके। एंड ऑलमोस्ट लग गया 10 मिनट से 12 मिनट लग गया हम लोग को आने के लिए वहाँ से जहाँ पे हम लोग अभी रुके हुए थे। काफ़ी ज़्यादा पसीना छूट रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रहा है अभी। तो चलते हैं आगे, दिखाता हूँ आपको वाटरफॉल। फाइनली आ चुके हैं वाटरफॉल के पास। एंड देखिए वाटर फ्लो है ठीक है, आसपास मतलब मीडियम है। एंड वाटर फ्लो बहुत ज़्यादा होना चाहिए, यहाँ तक पानी आना चाहिए, बट वाटर फ्लो बहुत कम हो चुका है। अभी बारिश कम होने की वजह से वाटर फ्लो जो है बहुत कम हो चुका है। एंड बहुत मज़ा आ रहा है, लोकेशन बहुत अच्छा है, भाई लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। ओ गाइस, भाई लोग अभी बैठे हुए हैं यहाँ पे। देखिए डैम बन रहा है। सुभाष देखो डैम, ये डैम बन रहा है, छोटा डैम। कितना साल का मेहनत है भैया आपका? ये हो गया 10-12 साल। 10-12 साल।
बनाया गया है छोटा सा डैम सुभाष और मेरा भाई के द्वारा। देखो मेरा भाई, तुमने ही बनाया।